अरे गुड्डू के मम्मी जल्दी यहाँ से भाग चलो, तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा है? देखो कुछ ही देर में हमारे यहाँ बहुत जोर से तूफान आने वाली है, हमें जल्दी कुछ करना पड़ेगा। रुको गुड्डू का पापा, मैं अभी सारे खिड़की को बंद कर देता हूँ। मम्मी हम भी आपको थोड़ा सा हेल्प करते हैं, बाहर का सारा सामान उठा लेता हूँ। गुड्डू के पापा अब हम ये तिरपाल का क्या करें? तिरपाल को छोड़ो, लगता है हमारे कार को किसी ने लॉक कर दिया है। मम्मी अब हम कहाँ से अंदर जाएंगे? सारे दरवाजे तो लॉक हो चुका है। हाँ गुड्डू, ऊपर का दरवाजा भी लॉक हो गया है, अब हम कहाँ से जाएंगे? मम्मी मेरे साथ आओ, पीछे से एक दरवाजा है, वहाँ से हम अंदर चले जाएंगे। रामू के पापा आप भी आ गए, ये लो बच्चों खाना खा लो। इस फोटो के लिए लाइक सब्सक्राइब करो।